हेलो गाइस, क्या आपके फ़ोन में फ़ोटो ख़राब आने लगी है? चलो आज हम इसी के बारे में आपको बताने वाले हैं। सबसे पहले आपको फ़ोन की सेटिंग ओपन कर लेनी है। करने के बाद फिर यहाँ पर देखो लिखा है ऐप्स, इस पर क्लिक करने के बाद देखो यहाँ कुछ ऐसा इंटरफेस आपके आगे आ जाएगा। सबसे शुरू में लिखा हुआ है सिस्टम ऐप सेटिंग, इस पर ओपन करो। ओपन करने के बाद देखो यहाँ पर कैमरा सेटिंग लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करने के बाद पिक्चर क्वालिटी लिखा रहा है, इस पर आपका स्टैंडर्ड हो रहा होगा या फिर लो हो रहा होगा तो उसे हाई पे कर देना, आपकी पिक्चर अच्छी आएगी।